أَيُّهَا النَّاسُ قَدْ جَاءَتْكُم مَوْعِظَةٌ مِّن رَبِّكُمْ وَشِفَاءٌ لِمَا فِي الصُّدُورِ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا هُوَ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير سورة مريم آيت نمبر 75-98 تک آج انشاءاللہ سورة مريم ہم مکمل کر لیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم قل کہہ دیجئے من جو کوئی کانا ہے فی الضلالتی گمراہی میں پڑا ہوا فل یمدد تو چاہیے کہ ڈھیل دے جو لام ہے نا اس کا مطلب ہے لازم ہے چاہیے کہ ڈھیل دے لہو اس کو الرحمن الرحمن مدا لمبی ڈھیل دینا یعنی جو شخص گمراہی میں پڑ جاتا ہے تو پھر رحمان اسے بہت زیادہ ڈھیل دیتا ہے حتیٰ یہاں تک کہ اذا جب رعو وہ دیکھ لیں گے ما جو یو ادونا وہ وعدہ دیے جاتے ہیں اما یا العذاب عذاب و اما اور یا الساعت قیامت کس چیز کا انہیں وعدہ دیا جاتا ہے قیامت کا یا عذاب کا ان دونوں چیزوں میں سے کوئی بھی چیز جب وہ دیکھ لیں گے مطلب وعید ان کو جس چیز کی دی جاتی ہے کہ جب وہ دیکھ لیں گے جس چیز کی انہیں وعید دی جا رہی ہے خواہ وہ عذاب ہو یا قیامت ہو پس یا لمونا تو ان قریب وہ جان لیں گے من کے کون ہوا کہ وہ شر مکانن بدتر ہے مکان میں وأضعف جندا اور زیادہ کمزور ہے لشکر کے اعتبار سے دنیا کی زندگی تو ایک دھوکہ ہے فریب ہے ایسے ہی ہے کہ جیسے ایک سٹیج ڈراما ہے جس میں مختلف کردار اپنے اپنے کردار ادا کرتے نظر آتے ہیں لیکن آخرت جو ہے وہ ایک مختلف چیز ہوگی حقیقت کھل کے ساری سامنے آ جائے گی تب پتہ چلے گا کہ اصل میں مقام و مرتبہ اور طاقت و قوت کے لحاظ سے کون بھر کر تھا عنقریب پتہ چل جائے گا من ہوا شر مکان کہ مقام میں بدتر کون ہے وأضعف جندا اور لشکر کے اعتبار سے کون کمزور ہے یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا تو ابو جہل وغیرہ وَيَزِيدُ اللَّهُ الَّذِينَ اور اللہ بڑھاتا ہے زیادہ کرتا ہے زیادہ یزید بڑھانا اللہ اللہ الَّذِينَ ان لوگوں کو اِحْتَدَوْا جنہوں نے ہدایت پائی ہدن ہدایت میں جنہوں نے ہدایت اختیار کی ہے اللہ ان کو ہدایت میں اور بڑھاتا ہے وَالْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتُ وہ باقی رہنے والی نیکیاں ہیں خیرن بہت بہتر ہیں عِنْدَ رَبِّكَ تیرے رب کے نزدیک ثواباً ثواب کے اعتبار سے وَخَيْرٌ مَرَدَّا اور بہتر ہیں انجام کے لحاظ یعنی یہ مال و دولت یہ سب اسی دنیا کی چیزیں ہیں یہیں رہ جائیں گی جو کچھ انسان آگے بھیج دیتا ہے بس وہی بچتا ہے ما عندکم ینفد و ما عند اللہ باق یہ آیت ہم نے پڑھی تھی نا جو تمہارے پاس ہے
तो खत्म हो जाने वाला है, जो अल्लाह के पास पहुंच जाता है वही बाकी रहता है। बका अगर किसी चीज को है, दवाम अगर किसी चीज को है, तो वो नेक अमाल हैं जो इंसान आगे भेजता है। वल बाकियात सालिहा, अलमाल वल बनून जीनतुल हयात दुनिया वल बाकियात सालिहा, सूरह कहफ में आता है ना ये। माल और बेटे तो दुनिया की जिंदगी की जीनत हैं, बाकी रहने वाली तो नेकियां हैं। आखिरत में इंसान के साथ बस नेक अमाल ही जाएंगे, ये बदले के एतबार से भी बेहतर है और इस एतबार से भी कि आखिर हर किसी ने लौट कर अपने इन्हीं अमाल के पास जाना है जो अमाल उसने पहले से भेज रखे होंगे। जब कोई नेक शख्स जन्नत में पहुंचेगा तो अपने नेक अमाल को जन्नत की नेमतों की शक्ल में अपना मुंतजर पाएगा। वहां उसे बताया जाएगा कि ये नेमतें दरअसल तुम्हारे वो नेक अमाल हैं जो तुमने दुनिया में किए थे। अल्लाह की रहमत और मेहरबानी से उन्होंने जन्नत की नेमतों की शक्ल अख्तियार कर ली। अफराइत अल्लजी, क्या पस आपने देखा, आज है सवाल के लिए, क्या फा पस रईता तूने देखा, अल्लजी उस शख्स को, कफर है जिसने कुफर किया, भी आया ना हमारी आयतों के साथ, वकाला और उसने कहा, लऊत मालम व वलदा, अलबत्ता मैं जरूर दिया जाऊंगा माल और औलाद। अत्ताला अल गैबा, क्या वो इतला पाई है उसने गैब पर, क्या वो मुत्तले हुआ है गैब पर, अमित खजा, या उसने ले रखा है, इंदर रहमानी अहदा, रहमान के हाँ कोई अहद, कल्ला हरगिज नहीं, फनक तुबू अन करीब हम लिख लेंगे, मा यकूलू जो वो कहता है। ये वही मजमून है जो सूरह कहफ में हम पहले पढ़ के आए हैं, जैसे दो लोगों का मुकालमा था, वहां भी बिल्कुल इसी सोच का एक हामिल शख्स था, मालदार शख्स, जिसने अल्लाह के नेक बंदे को मुखातिब करके कहा था, वमा अजुन्नु साता कायमतुन, मैं तो नहीं समझता कि क्यामत कायम होगी, हाँ अगर क्या ऐसा हुआ भी तो मैं दुनिया की तरह वहां भी नवाजा जाऊंगा और तुम्हें तो यहाँ भी कुछ नहीं मिला, वहां भी तुम इसी हाल में होगे। अब ये जो आयत है, यही नजरिया कुरैशी मक्का के हवाले से यहाँ बयान किया गया है। उनका भी यही ख्याल था कि हम ये जो ऐश वाली जिंदगी के मजे ले रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि अल्लाह हमसे खुश है और हमें आखिरत में भी इसी तरह मालो औलाद से नवाजा जाएगा। बाज मुफस्सरीन इसमें एक आस बिन वाइल का वाक्य भी बयान करते हैं। आस बिन वाइल जो था वो बहुत बड़ा दुश्मन इस्लाम था। अमर बिन आस जो सिहाबी है ना, हजरत अमर बिन आस, उनका वालिद था। उसके जिम्मे हजरत खब्बाब बिन अर्द का कर्जा था। हजरत खब्बाब लोहे का काम करते थे। हजरत खब्बाब रजी अल्लाह ताला अन्हों ने जब उनसे अपनी रकम का मुतालबा किया, उसने कहा कि जब तक तू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कुफर नहीं करेगा, मैं तुझे तेरी रकम वापस नहीं दूंगा। उन्होंने कहा कि ये काम तो तू मर कर दोबारा जिंदा हो जाए तब भी नहीं मैं करूंगा। कहा अच्छा, फिर ऐसे ही सही, या मुझे मरने के बाद दोबारा उठाया जाएगा, वहां भी मुझे माल औलाद से नवाजा जाएगा, तो वहां मैं ये रकम तुम्हें अदा कर दूंगा। अल्लाह फरमा रहे हैं, ये जो दावा कर रहा है, क्या इसके पास गैब का इल्म है कि वहां भी इसके पास मालो औलाद होगी, या अल्लाह से इसका कोई अहद है? ऐसा हरगिज नहीं है। ये अल्लाह की आयात का मजाक उड़ा रहे हैं। ये जिस मालो औलाद की बात कर रहा है, इसके वारिस तो हम हैं। कल्ला सनक्तुबु मा यकूल, हरगिज नहीं, अन करीब हम लिख लेंगे जो वो कहता है, नमुद्दु लहू मिनल अजाब मद्दा, और हम बढ़ा देंगे, नमुद्दु
हम बढ़ा देंगे लहू उसके लिए मिनल अजाबी, अजाब में से मद्दा, बढ़ा देना अजाब को बहुत बढ़ाना। वनारिसुहू, और हम वारिस होंगे उसके। मा यकूलू, जो ये कहता है, जिन चीजों का ये तज़करा कर रहा है, इसके वारिस तो हम हैं। मरने के साथ ही इनसे इसका ताल्लुक खत्म हो जाएगा। ये हमारे पास आएगा अकेला, व यातीना फर्दा, और वो आएगा हमारे पास अकेला ही, ना माल साथ होगा, ना औलाद, ना कोई इसका मददगार होंगे। अलबत्ता अजाब होगा जो इसके लिए हम बढ़ाते चले जाएंगे। अकेला आएगा हमारे पास, व यातीना फर्दा। इससे हमें ये भी पता चलता है कि हर शख्स अल्लाह के हजूर अकेला अकेला हाजिर होगा। दुनिया में तो जब अजाब आता है ना, तो इज्तमाही अजाब भी आता है, लेकिन आखिरत में अल्लाह की अदालत में सबको अकेले अकेले पेश होना। तन तनहा, माल औलाद, कौम कबीला, दोस्त अहबाब, कोई साथ नहीं होगा। वत्तखदू मिन दूनिल्लाही आलिहतन, और उन्होंने बना रखे हैं अल्लाह के सिवा दूसरे माबूद। लियकूनू लहुम इज्जा, लियकूनू ताके वो हों, लहुम उनके लिए, इज्जा इज्जत का बायस, मददगार। उनका ख्याल है कि उनके ये माबूद उनके मददगार साबित होंगे और उन्हें अल्लाह के अजाब से छुड़ा लेंगे। कल्ला, हरगिज नहीं। सयकफुरून भी इबादती हूँ, वो तो इन लोगों की इबादत का इनकार कर देंगे। सयकफुरून, अनकरीब वो खुद ही इनकार कर देंगे। इबादती हूँ, इनकी इबादत का। व यकून, और वो हो जाएंगे, अलैहिम उनके खिलाफ, जिद्दा मद्दे मुकाबिल। बार बार कुरान में इस मजमून की आयात आती हैं कि जिनकी ये दुनिया में पूजा करते रहे होंगे, खा वो फरिश्ते हों या वली अल्लाह हों या अम्बिया हों, क्यामत के दिन वो सब इनसे इजहार बरायत कर देंगे। इस तबर्रा अल्लज़ीन तुबियू मिन अल्लज़ीन तबाउ वरअबुल अज़ाब, ये पढ़ा था हमने पहले शुरू के बारे में। वो बेजार हो जाएंगे उनसे, कहेंगे हमें तो मालूम ही नहीं था कि तुम लोग दुनिया में हमारी इबादत करते रहे, हमसे दुआएं मांगते रहे, और ये समझते रहे हो कि हम तुम लोगों के अल्लाह के अजाब से छुड़ा लेंगे। हमें तो नहीं पता। तो यकूनून अलैहिम जिद्दा, और वहां वो इन लोगों के मुखालिफ हो जाएंगे। अलम तारा, क्या नहीं आपने देखा, अन्ना कि बेशक हमने अरसलना शयातीना, हमने भेजा शैतानों को, अलल काफिरीना काफिरों पर, ताउज़ुहुम वो उभारते हैं उन्हें, अज़्ज़ा खूब उभारना, शयातीन उनको गुनाहों पे खूब खूब उभारते हैं। क्योंकि ऐसे लोग खुद शैतानों की रफाकत अख्तियार करते हैं, इसलिए फिर हम शैतानों को उन पे मुस्तकिल तौर पर मुसल्लत कर देते हैं, ताकि वो उन्हें गुनाहों और सरकशी पे उभारते रहें। फलाता जल अलेहिम, पस ना जल्दी करें आप अलेहिम उन पर। इन्नमा न उद्दू लहुम, बेशक हम गिन रहे हैं उनके लिए, शुमार कर रहे हैं उनके लिए। अद्दा, अच्छी तरह शुमार करना। हर काम हमारे यहाँ एक फितरी तदरीज और एक निज़ामुल औकात के तहत होता है, नाचे इनके बारे में फैसला भी हम अपनी हिकमत के मुताबिक करेंगे। इनका एक एक अमल लिखा जा रहा है, इनकी एक एक हरकत रिकॉर्ड हो रही है, और इसी के मुताबिक इनसे जवाबदेही होगी, और बिलाखिर इनके जो अमाल हैं उसकी सजा में मिलकर रहेगी। यौम नहशुरुल मुत्तकीना, जिस दिन हम इकट्ठा करेंगे
नाशुरुल मुत्तकीना, जिस दिन हम इकट्ठा करेंगे मुत्तकी लोगों को, परहेजगारों को, इलर रहमानी रहमान की तरफ, वफदा वफूद की सूरत में, मेहमान बनाकर अहले तकवा को हम जमा करके ले आएंगे। अल्लाह के यहाँ अहले तकवा का इस्तकबाल मेहमानों की तरह किया जाएगा, जैसे सरकारी वफूद का इस्तकबाल किया जाता है इस तरह से। वनसूकुल मुजरिमीना, और हम हांग कर ले जाएंगे मुजरिमों को। साका यसूकु, हांग कर ले जाना, साइक ड्राइवर को भी कहते हैं ना, जो गाड़ी चला के लेके जाते हैं। और हम हांग कर ले जाएंगे मुजरिमीना मुजरिमों को, इला जहन्नमा जहन्नम की तरफ, विरदा प्यासे मुजरिमों को जानवरों की तरह हांग कर जहन्नम के घाट पर ले जाया जाएगा, इस हालत में कि प्यास की शिद्दत से उनकी जान पे बनी हुई होगी और उन्हें हांग के जहन्नम के पास ले जाया जाएगा। ला यमलिकून शफाअता, नहीं वो अख्तियार रखेंगे शफात का, इल्ला मगर मनित ताखजा, जिसने लिया इंदर रहमानी रहमान के यहाँ अहदा कोई अहद। शफात का अख्तियार उस दिन किसी को नहीं होता, हाँ सिर्फ उसको जिसने रहमान से कोई अहद हासिल कर लिया, जिसने अल्लाह के साथ अपना अहद निभाया हो, जिसने अपनी जिंदगी अल्लाह की फरमाबरदारी और बंदगी में बसर की हो। ऐसे लोगों के लिए तो शफाअत मुफीद हो सकती है, लेकिन वो लोग जो अपनी जिंदगियां मुस्तकिल अल्लाह के अहद की खिलाफ वर्जी में गुजारते रहे, जिन्होंने अपनी जिंदगियों का रुख मुतय्यन करते हुए अल्लाह की मर्जी और उसके अहकाम को नज़रअंदाज किया, ऐसे लोगों के लिए किसी की कोई शफात काम नहीं है। शफात के बारे में तो एक मुसल्मा असूल है जो आयतुल कुर्सी में हमने पढ़ा, इज़्ने शफात उसी को होगा जिसको अल्लाह की तरफ से इजाज़त ये मिल जाएगी, वो उसके हक में शफात कर सके। वकाल उत्तहज़र रहमान वालदा, और वो कहते हैं कि रहमान ने अपने लिए औलाद अख्तियार की है। लकद जी तुम शैयन इद्दा, बिलाशुबा यकीनन तुम आए हुए एक बहुत बड़ी भारी बात लेकर। इद्दा बहुत भारी बात, बहुत बड़ी बात तुमने कही है, ये रहमान ने औलाद बनाई है। यह अकीदा घर के तुम लोग अल्लाह के हुजूर बहुत बड़ी गुस्ताखी के मुर्तकिब हुए, और हो सकता है कि तुम्हारी इस गुस्ताखी की वजह से तकादु समावात, करीब हैं कि आसमान फट पड़े, या तफत्तरना फट पड़े, मिन्हू इस बात से, वतन शक कुल अर्ज़ और ज़मीन शक हो जाए, व तखिरुल जिबालु हद्दा और गिर पड़े पहाड़ रेजा रेजा होकर। इतनी बड़ी बात तुमने कह दी, अन दाउलिर रहमानी वालदा, कि उन्होंने दावा किया है रहमान के लिए औलाद का, इस बात से ऐसा ना हो कि आसमान फट जाए, जमीन शक हो जाए और पहाड़ रेजा रेजा होके गिर पड़े। ये इतनी बड़ी बात यहूदियों ने हजरत उजैर को और ईसाइयों ने हजरत ईसा अलैहि सलाम को अल्लाह का बेटा करार दिया, और कुरैशी मक्का फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां कहते थे। अल्लाह फरमाते हैं, वमा यम्बगी, नहीं है लायक रहमान के लिए, वमा यम्बगी लिर रहमान, और नहीं लायक रहमान के लिए, अन यत्ताखिज़ा वालदा, कि वो बनाए कोई औलाद। औलाद की ख्वाहिश और औलाद की जरूरत ये कोई कमजोरी है, और ये कमजोरी इंसानों में होती है, ये
इंसान तो वैसे ही फानी है, उसे मरना है, इस दुनिया से जाना है। वो चाहता है कि मेरे जाने के बाद मेरा नाम रहे, मेरी औलाद हो, और अपनी औलाद के जरिए वो अपनी हस्ती का एक तसलसल चाहता है। लेकिन अल्लाह अल्लाह के अंदर तो अल्लाह तो एक वो अजीम हस्ती है, उसको किस लिए औलाद चाहिए होगी? ये इंसानों की कमजोरी है। अल्लाह के लिए औलाद करार देना बहुत बड़ा गुनाह है। इन कुल्लु मन फिस समावाति वल अर्जी, नहीं है हर एक, इन नहीं है कुल्लू हर एक मन फिस समावाति, जो आसमानों में है, वल अर्जी और जमीन में है, इल्ला मगर आती आने वाला है, अर रहमानी रहमान के पास, अब्दा बंदा बनकर, बंदे की हैसियत से। हर शख्स को अल्लाह की के सामने एक फरमा बरदार बंदे की हैसियत से पेश होना होगा। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी एक बंदे की हैसियत में अल्लाह के हजूर हाजिर होंगे। हम आपको अब्दुहू व रसूलुहू ही कहते हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अल्लाह की अदालत में खड़े होकर उसकी हम्द बयान करेंगे। आपका फरमान है कि उस रोज मैदाने हश्र में हम्द का झंडा मेरे हाथ में होगा। उस रोज मैं अल्लाह की जो हम्द बयान करूंगा वो आज बयान नहीं कर सकता। उस रोज हर कोई अल्लाह के हजूर अल्लाह का बंदा बनकर हाजिर होगा। नाचे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से ये सवाल किया जाएगा, या ईसा इब्न मरियम अंता कुलता लिन्नास इत्तखिज़ूनी व उम्मी या इलाहैनि मिन दूनिल्लाह, ए मरियम के बेटे ईसा, क्या तुमने कहा था लोगों से कि मुझे और मेरी माँ को भी माबूद बना लेना अल्लाह के सिवा? उस रोज हर शख्स अल्लाह के हजूर बंदा बन गया। इन कुल्लु मन फिस समावाति वल अर्ज़ इल्ला आतिर रहमान अब्दा लकद अहसाहुम, अलबत्ता यकीनन उसने घेर रखा है उनको, वह अद्दा हूँ और गिन रखा है उनको, अद्दा शुमार करके, वह कुल्लू हूँ और उनमें हर एक आती ही आने वाला है उसके पास, यौमल कयामती कयामत के दिन, फर्दा अकेले अकेले, सब लोग उसकी नजर में हैं, वो सब इंसानों का इहाता किए हुए है, कोई एक फर्द भी उससे बच कर कहीं इधर उधर नहीं हो सकेगा। हर फर्द का मुहासबा जाती हैसियत में, ना माँ बाप साथ होंगे, ना औलाद, ना बहन, ना भाई, ना शौहर, कोई किसी के साथ नहीं होगा, ना कोई हमायती ना मददगार। हर तरफ नफसी नफसी का शोर होगा, हर शख्स को फिक्र होगी तो अपनी जान की। अब हमें सोचना चाहिए उस दिन अल्लाह के हजूर अकेले अकेले खड़े होना है, उसके सामने फर्दन फर्दन पेश होना है। हर शख्स का मुहासबा उसकी इंफरादी हैसियत में होगा। अल्लाह के सामने खड़ा होने से आज हमें डरना है। हजरत अबू बकर सिद्दीक इतना रोते इस एहसास के साथ और फरमाते कि काश मैं किसी मोमिन के जिस्म का बाल होता, काश मैं किसी दरख्त का पत्ता होता जो सूख के झड़ जाता, काश मैं कोई परिंदा होता जिसे लोग भून के खा जाते। मैं किस तरह अल्लाह के सामने खड़ा हूं, किस जवाबदेही का एहसास उनको इतना गमगीन करता था कि उनकी दाढ़ी तर हो जाती थी रोते रोते। ये वो लोग थे जिनको दुनिया में जन्नत की बशारतें मिल चुकी थी। हम सोचें कि हमने कभी इस तरह सोचा कि हमें फर्तन फर्तन अकेले अकेले अल्लाह के हजूर पेश होना है।
आज इस पेशी का डर अगर हमारे दिल में होगा तो वलिमन खाफा मकाम रब्बी ही जन्नतान, जो आज अपने रब के सामने खड़ा होने से डर गया कल उसके लिए दो जन्नतें हैं। अल्लाहुम्मा जालना मिन इन्नल्लज़ीना आमनू व आमिलुस सालिहात, बेशक वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने नेक आमाल किए, सयज आलू लाहुम वुद्दा, अन करीब रहमान पैदा कर देगा उनके लिए मोहब्बत। ये बात भी मक्का के मोमिनों के लिए एक खुशखबरी थी। अभी तो बहुत मुश्किल वक्त है तुम्हारे लिए, हर तरफ से मुखालफतें हो रही हैं, लेकिन अन करीब वो वक्त आने वाला है जब तुम लोगों के महबूब हो जाओ। अबू बकर सिद्दीक की शख्सियत पर लोग अकीदत के फूल निछावर करेंगे और हजरत बिलाल की इज्जत लोगों के दिलों पर राज करेगी। एक हदीस में आता है, जब अल्लाह किसी बंदे से मोहब्बत करता है ना, तो वो जिब्रील अलैहिस्सलाम से फरमाता है, मुझे अपने फलां बंदे से मोहब्बत है, लिहाजा तुम भी इसे मोहब्बत करो। फिर जिब्रील अलैहिस्सलाम उससे मोहब्बत करने लगते हैं, फिर वो आसमान में ऐलान कर देते हैं कि अल्लाह फलां शख्स से मोहब्बत करता है, बस तुम सब भी उसको महबूब रखो। नाचे आसमान वाले भी उससे मोहब्बत करने लग जाते। आप ने फरमाया, फिर उसकी मकबूलियत जमीन में रखी जाती है, यानी अहले जमीन के दिलों में भी उसकी मोहब्बत डाल दी जाती है, और इस तरह अल्लाह का महबूब बंदा तमाम मखलूक का महबूब बन जाता है। सयज आलू लाहुमुर रहमान वुद्दा, वुदूद अल्लाह का नाम भी है ना मोहब्बत करने वाला। ये छोटे छोटे लफ्ज हैं, वुद्दा लुद्दा, और पीछे भी आपने देखे होंगे अद्दा, तो ये थोड़ा मुश्किल तो है इनको याद करना, लेकिन इनको आप लिख के याद कर लें। इसमें बड़ी खूबसूरती है, हर आयत आप देखें कि एक ही जैसे वुद्दा लुद्दा अद्दा फरदा इन अल्फाज पे खत्म हो रही है, और ये अल्फाज छोटे छोटे से हैं, शायद इनके मीनिंग आपके लिए कुछ लफ्ज़ ज़्यादा नए भी हैं, याद करना मुश्किल भी है, लेकिन इनको अलहदा से लिख के ज़रूर इस तरह याद करें ताकि तर्जुमे में मसला ना हो। सयज अलू लहुमुर रहमान वुद्दा, करीब रहमान पैदा कर देगा उनके लिए मोहब्बत। फाइनमा यसर ना हो, बस यकीनन हमने आसान कर दिया है उसको, बिलिसानी का आपकी जबान में, लीतु बशीरा ताकि आप बशारत दें, बिहिल मुत्तकीना इसके साथ मुत्तकीन को, वतुंजिरा और आप डराएं, बिही इसके साथ कौमल्लुद्दा उस झगड़ालू कौम को, यानी आपका आपकी जो दावत का जरिया और वसीला जो है यही कुरान है। आप इसी के जरिए से वाज करें, तज़कीर करें, इंजार करें, तबशीर करें। ये सब लफ्ज़ क्या हैं? इंजार डराना, तबशीर खुशखबरी देना। हमने इसको, ये हु की जमीर किसके लिए? कुरान के लिए। हमने बेशक हमने यस्सर ना हो आसान कर दिया है इसको। यस्सिर का लफ्ज़ हर रोज़ शुरू में कहते हैं, रब्बी यस्सिर, ऐ मेरे रब आसान कर दे, ये वही लफ्ज़ है। यस्सर ना हमने आसान कर दिया है हु इसको, बिलिसानिका आपकी जबान में, अरबी जबान में हमने आसान किया है कुरान को। एक और जगह आता है, वाला कद यस्सर नल कुरान लिज़िक्री फहल मिन मुद्दकिर, यकीनन हमने कुरान को आसान कर दिया है समझने के लिए, कोई है जो इसको समझे?
आपके लिए हमने आसान किया, लितुबश्शिरा बिहिल मुत्तकीन, ताकि आप इसके साथ परहेजगारों को खुशखबरी दें, वतुनज़िरा बिही कौमल लुद्दा, और आप इसके साथ झगड़ालू कौम को डराएं। सूरह यूनुस में हमने पढ़ा और हर रोज हम वो आयत सुनते भी हैं, बड़ी खूबसूरत आयत है, या अय्युहन नासु कद जाअतकुम मौइज़तुम मिन रब्बिकुम वशिफ़ाउ लिमा फिस्सुदूर वहुदम व रहमतुल लिलमुमिनीन। ऐ लोगों, तुम्हारे पास नसीहत आ गई है तुम्हारे रब की तरफ से, और तुम्हारे सीनों की बीमारियों की शिफा और हदायत और अहले ईमान के हक में बहुत बड़ी रहमत। सूरह बनी इसराइल में आता है यही मजमून, वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरान मा हुवा शिफाउन व रहमतुल लिलमुमिनीन, और हम नाजिल करते हैं कुरान से वो चीज़ जो शिफा और रहमत है मोमिनों के। वकम अहलकना कबलहुम मिन कर्नें, और कितनी ही हमने हलाक कर दी इनसे पहले कौमें। वकम, और कितनी ही अहलकना हमने हलाक कर दी, कबलहुम मिन कर्नें, उनसे पहले कौमें। हल तो हिस्सू मिनहुम, क्या आप महसूस करते हैं उनमें से, मिन अहदिन, किसी एक को, औ तस्मऊ, या आप सुनते हैं, लहुम रिक्ज़ा, उनकी कोई आहट, आप उनकी कोई भिनक भी सुनते हैं, क्या आज कौम समूद की कहीं आहट सुनाई देती है, या कौम आद का कोई नामो निशान बाकी है। जितनी भी माजी की ये नाफरमान कौमें थी, अल्लाह ताला ने उन्हें तबाह व बर्बाद करके रख दिया। तो कुरैश मक्का जो आज कुफर में हद से बढ़े जा रहे हैं, वो क्या समझते हैं कि क्या अल्लाह उन पे कादर नहीं है। सूरह मरियम अल्हम्दुलिल्लाह हमारी आज पाया तकमील को पहुंची। सूरह मरियम जो है इसकी एक अहम बात ये भी है कि ये वाहिद सूरत है जो किसी औरत के नाम पे है, बल्कि पूरे कुरान में किसी औरत का नाम आया ही नहीं मरियम के अलावा। अगर किसी का जिक्र हुआ है तो इस तरह के फिरौन की बीवी, फलां की बीवी, किसी नबी की बीवी का जिक्र हुआ, लेकिन नाम सिर्फ एक आया है कुरान में, और वो है मरियम। और ये सूरत उस वक्त नाजिल हुई थी जब मुसलमान बहुत ही कसमपुरसी की हालत थी मक्का में, बहुत जुल्म उन पे हो रहा था, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हबशा की तरफ हिजरत की इजाज़त दे दी थी मुसलमानों को। तो अल्लाह ताला ने इस वक्त ये सूरत नाजिल की। इसके पहले दो रुकुओं में हज़रत ईसा और हज़रत याहिया का किस्सा सुनाने के बाद, फिर तीसरे रुकू में हालात ज़माना की मुनासबत से हज़रत इब्राहिम का किस्सा सुनाया गया, क्योंकि ऐसे ही हालात में वो भी अपने बाप और ख़ानदान को छोड़कर उन्होंने भी हिजरत की थी। और इसके बाद चौथे रुकू में दूसरे अम्बिया का जिक्र किया गया, जिससे ये बताना था कि तमाम अम्बिया वही दीन लेकर आए थे जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाए, मगर अम्बिया के गुजर जाने के बाद उनकी उम्मतें बिगड़ती रहीं, और आज मुख्तलिफ उम्मतों में जो गुमराहियाँ पाई जाती हैं ये उसी बिगाड़ का नतीजा। फिर आखिरी दो रुकुओं में कफारे मक्का की गुमराहियों पर तनकीद की गई, और कलाम ख़त्म करते हुए अहले ईमान को ये खुशखबरी सुनाई गई कि दुश्मनान हक की सारी कोशिशों के बावजूद बिल आखिर तुम महबूब खलाइक बन जाओगे, तुमसे पूरी दुनिया मोहब्बत करेगी। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका, अशहद अन ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तग़फिरुका नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक। قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا
وَيَزِيدُ اللَّهُ الَّذِينَ اهْتَدَوْا هُدًى وَالْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتُ خَيْرٌ عِندَ رَبِّكَ ثَوَابًا وَخَيْرٌ مَّرَدًّا أَفَرَأَيْتَ الَّذِي كَفَرَ بِآيَاتِنَا وَقَالَ لَأُوتَيَنَّ مَالًا وَوَلَدًا أَطَّلَعَ الْغَيْبَ أَمِ اتَّخَذَ عِندَ الرَّحْمَنِ عَهْدًا كَلَّا سَنَكْتُبُ مَا يَقُولُ وَنَمُدُّ لَهُ مِنَ الْعَذَابِ مَدًّا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا